बाइक चलाने पर अगर चैन आवाज़ करे इस तरीके की, पहले हम चला के दिखाते हैं। देख सकते हैं इस तरीके की आवाज़ आए तो क्या करना चाहिए। तो ये हमारे पास पुराना इंजन ऑयल है, ये लगाएंगे हम चैन पे। तो इस तरीके से हमने ऑयलिंग कर दी इसकी। अब देख सकते हैं आवाज़ बंद हो गई इसकी। बाइक की चैन आवाज़ करे तो इस तरीके से ऑयलिंग कर देना चाहिए और आवाज़ बंद हो जाएगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें।